नाजरीन, अरबों खरबों का नुकसान हो गया। और नुकसान क्या हुआ? सैलाब की जद में तमाम तर जो इन्वेस्टमेंट थी वो सैलाबी रेले ने 1 मिनट में बहा के ले गया। नाज़रीन, लोगों का अरबों खरबों रुपया डूब गया, जिन्होंने सारी ज़िंदगी मेहनत की, इन्वेस्टमेंट की पार्क व्यू सिटी में, जो कि अब्दुल अलीम खान साहब का प्रोजेक्ट था, जो कि रावी किनारे बनाया गया था। वो मुकम्मल तौर पे जो है वो डूब चुका है। और आपको ये बताता चलूँ कि पार्क व्यू सिटी का प्लाटीनियम ब्लॉक, क्रिस्टल ब्लॉक, ट्यूलिप ब्लॉक, ओवरसीज ब्लॉक, ये तमाम जो ब्लॉक्स है ये ज़ेरे आप आ चुके हैं। और दुख मुझे इस बात का है कि एक बाप रात के वक्त वहाँ पे रो रहा होता है 2 बच्चियों के साथ, और वो कहता है कि मेरी जो बेगम है वो अपने घर में है, हमने सारी ज़िंदगी मेहनत की, एक एक रुपया जमा करके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके अपना घर बनाया था। मेरी बेगम घर छोड़ने को तैयार नहीं है, लेकिन तमाम तर सोसाइटी जो है वो सैलाब की जद में आ चुकी है। लेकिन बहुत अफसोस की बात है नाज़रीन, सबसे पहले तो आप ये देखें, ये जो प्रोजेक्ट था वही प्रोजेक्ट था पार्क व्यू सिटी का, जिसको अलीम खान साहब ने इमरान खान के दौर में इनलीगली अप्रूव करवाने की कोशिश की थी, जिस पर इमरान खान साहब का एक बयान भी सामने आया था, जिसकी वजह से उन्होंने ये सोसाइटी जो है वो अप्रूव नहीं की। 300 एकड़ का ये जो नक्शा था ये किसने पास किया? यहाँ पे भी सवालिया निशान है। और ये देखें कि रावी, दरियाए रावी की ये जो जगह थी, पता होने के बावजूद इस नक्शे को अप्रूव किया गया, वहाँ पे सोसाइटी बनाई गई और लोगों ने अरबों खरबों की इन्वेस्टमेंट की। आज वही सोसाइटी छोड़ने पर मजबूर है। उसकी रीज़न ये है कि सैलाब आ चुका है, क्योंकि ये जो सोसाइटी थी ये रावी किनारे आबाद की गई थी और ये रावी की जगह थी। दरिया कहता है मैं तो दरिया हूँ, मैं कहीं भी कभी भी आ सकता हूँ। नाज़रीन, दरिया की जो जगह थी ये अलाट की गई, इसका नक्शा भी पास किया गया। वहाँ पे एक लाहौर की बड़ी फेमस सोसाइटी पार्क व्यू सोसाइटी भी बनाई गई, लेकिन वो तमाम की तमाम इस वक्त डूब चुकी है। और आपको एक बहुत मज़े की बात ये भी बताता चलूँ, ये वही पार्क व्यू सोसाइटी है जहाँ पे मारूफ यूट्यूबर रजब भट्ट साहब का भी घर है, जो कि सैलाब की जद में आ चुका है, क्योंकि रजब भट्ट साहब इस वक्त बाहर हैं और उन्होंने एक वीडियो भी अपने टिकटॉक अकाउंट पे अपलोड की, जिसमें वो कह रहे हैं कि मेरा जो घर है वो सैलाब की जद में आ चुका है, अल्लाह पाक पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। लेकिन अफसोस की बात ये है कि ये जो सोसाइटी बनाई गई, इसका जो नक्शा अप्रूव किया गया, इसको पहले क्यों नहीं देखा गया, इसकी वेरिफिकेशन क्यों नहीं की गई? किस बंदे ने ये नक्शा अप्रूव किया? और जिसने किया उसको ये भी पता था कि ये रावी की जगह है, ये अलाट नहीं हो सकती, लेकिन 300 एकड़ ज़मीन एक बड़ा रकबा होता है जिसको अलाट किया गया, और अब्दुल अलीम खान साहब की ये सोसाइटी है। नाज़रीन, अब जो नुकसान हो गया, लोगों की जो इन्वेस्टमेंट थी, जिन्होंने वहाँ पे प्लॉट लिए हुए थे, जिन्होंने फाइलें उठाई थी या जिन्होंने घर ख़रीदे हुए थे, अब उनका जो नुकसान है उसका अजाला कौन करेगा? कि अब्दुल अलीम खान साहब जो लोगों की इन्वेस्टमेंट थी वो वापस करेंगे? क्योंकि ये जो सोसाइटी थी ये सैलाब की जद में आ चुकी है और रावी किनारे आबाद थी, और इसमें जो इन्वेस्टमेंट थी लोगों की, देखिए सारी ज़िंदगी इंसान मेहनत करता है, स्ट्रगल करता है, और जिनका अपना घर नहीं होता उनकी कोशिश ये होती है कि मैं अपनी ज़िंदगी में एक घर बना लूँ। लेकिन ये क्या पता था लोगों को कि सारी ज़िंदगी की मेहनत जो है वो सैलाब की जद में आ जाएगी, और सारी ज़िंदगी की उनकी मेहनत पानी 1 मिनट में बहा कर ले जाएगा। पार्क व्यू सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं वो इस वक्त छोड़ के जा चुके हैं, लेकिन अभी भी कुछ लोग वहाँ पे मौजूद हैं। हुकूमत पंजाब की जानिब से लोगों को हाई अलर्ट कर दिया गया कि आप कम्प्लीटली तौर पे ये सोसाइटी जो है खाली कर दें। लेकिन मैं फिर एक दफ़ा यही कहूँगा कि जो लोगों की इन्वेस्टमेंट थी वो डूब चुकी है। ये प्रोजेक्ट, और देखें ये ऐसा प्रोजेक्ट था जिसके बारे में पहले भी काफ़ी बातें की गई। इमरान खान साहब के दौर में इसको प्रूव कराने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया था, जिसकी वजह से अलीम खान साहब तहरीके इंसाफ PTI से अलग भी हो गए थे। और ये वही सोसाइटी है जो आज इस वक्त
मे बी कि खान साहब को पता था कि रावी में जब भी पानी आएगा तो सबसे पहले ये जो सोसाइटी है ये पानी की जद में आएगी। और ये जो नक्शा सारा अप्रूव किया गया, यहाँ पे भी सवालिया निशान है, ये किस तरह अप्रूव हो सकता है? वो दरिया की है तो वहाँ पे सोसाइटी का नक्शा अप्रूव किस तरह हो सकता है? अब क्योंकि दरिया की वो जगह होती है, दरिया तो फिर दरिया ही होता है ना। दरिया की जगह पे कभी भी कोई चीज़ आप बनाएं, लेकिन खुदा न खास्ता अल्लाह की तरफ से जब सैलाब आता है, फ्लड आता है, या कोई भी इंडिया की जानिब से आबी जारियत की जाती है या पानी छोड़ा जाता है, बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और सबसे पहले नुकसान वहाँ पे होता है जो दरिया के करीब जो घर होते हैं, जो सोसाइटीज़ होती है। थीम पार्क वो भी सैलाब की जद में आ चुकी है। तो ये देखिए सोसाइटियों का ये हाल है। तो जो रावी के किनारे जो आबादियाँ थी, रावी के पास जो नज़दीकी जो रिहायशी आबादियाँ थी जहाँ पे गरीब लोग रहते थे, अमीर लोग नहीं, गरीबों की मैं बात कर रहा हूँ, जो कि सैलाब की जद में आ चुके हैं, जिनके जानवर जो है वो पानी में बह गए, उनकी सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी पानी में बह गई। फर्रुखाबाद में सैलाब आ चुका है और अभी भी रावी में पानी की जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा है। 240 क्यूसिक पानी जो रावी में आना है और अभी 180 क्यूसिक पानी दरियाए रावी में इस वक्त मौजूद है। ये तमाम तर हकाइक थे, लेकिन वज़ीर आला मरियम नवाज साहिबा से एक हम्बल रिक्वेस्ट ये है कि ये जो सोसाइटीज़ में, पार्क व्यू में रहने वाले लोग हैं, इनको इसका कोई अल्टरनेट दिया जाए या इनकी कोई हेल्प की जाए, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की थी। अलीम खान साहब, आपसे भी हम्बल रिक्वेस्ट ये है कि लोगों का जो नुकसान हुआ है इसके लिए उनका कोई अजाला किया जाए, उन्हें इसका कोई अल्टरनेट प्रोवाइड किया जाए, या उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वही मिनिमम उन्हें वापस कर दी जाए। क्योंकि तमाम तर हकाइक जो थे वो आपके सामने रखे। आपको ये भी पता था कि रावी के करीब अगर हम सोसाइटी बनाएंगे और खुदा न खास्ता अगर पानी आता है तो ये जो सैलाबी पानी है ये सबसे पहले उसी सोसाइटीज़ में दाखिल होगा। हुआ भी कुछ यूँ ही, रात के पहर पानी के क्यूसिक की तादाद ज़्यादा हुई तो पानी जो है वो पार्क व्यू सिटी में दाखिल हो गया। तमाम तर जो घर है, जो इनके फेमस जो ब्लॉक है वो ज़ेरे आब आ गए। और इसमें पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर रजब भट्ट साहब का भी घर मौजूद था, वो भी सैलाब की जद में आ चुका है।